कितना दिन से खांसी है? 15-20 दिन से। दुकान से दवाई ले लेके खा रहे हैं पूरा ना? हाँ। और बीपी एकदम आपका हाई हो गया है, ज़्यादा स्टेरॉयड के चलते। हेलो नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर सतीश। अभी जो हमारे सामने जो मरीज बैठे हुए हैं, इनका ड्राई इरिटेटिंग कफ है, एकदम सूखी खांसी है, जो कि एंटी एलर्जिक दवाई से ठीक किया जा सकता है। एंटी टसीवे खांसी के सिरप देने से ठीक हो सकता है। और ये दवा दुकान से दवाई खरीद के लगभग 15 दिन से दवाई खा रहे हैं। इसमें स्टेरॉयड है, हाई एंटीबायोटिक, दो एंटीबायोटिक खा रहे हैं, खांसी का सिरप ले रहे हैं, जिसके चलते इनका पेट तो खराब हुआ ही है, इनका ब्लड प्रेशर भी हाई हो गया है। इसीलिए कभी भी दवाई दुकान से अपने से दवाई खरीद कर नहीं खाएं। हल्की खांसी है तो कोई भी एंटी एलर्जिक लाइक सेट्रिजिन, लिवोसेट्रिजिन के साथ एक खांसी की सिरप ले सकते हैं। ज़्यादा ओवरडोज में एंटीबायोटिक या स्टेरॉयड न लें, इससे आपको सेहत पर और नुकसान पड़ सकता है। थैंक यू।